गुड मॉर्निंग गाइज, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल उस्ताद कार केयर पर। आज हम जानेंगे कैलिपर पिन क्या होती है, इनको क्यों रिप्लेस किया जाता है, कहाँ पर ये प्लेस्ड होती है। तो कैलिपर पिन के बारे में आज का वीडियो है। तो आइए चलते हैं एक बार गाड़ी की तरफ और कैसे कैलिपर पिन काम करती है, क्या काम होता है इनका और कैसे खराब हो जाती है, तो ये सब जानेंगे। तो आइए चलते हैं गाड़ी की तरफ। तो गाइज आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैलिपर पिन क्या होती है, किस तरह से ये ख़राब होती है, किस तरह से इसको रीयूज़ किया जा सकता है और ये ब्रेक के किस पार्ट में लगी होती है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि कैलिपर पिन जो है वो ब्रेक के कैलिपर में लगी होती है, इसलिए इसको कैलिपर पिन कहा जाता है। इसका ये काम होता है कि ये अंदर बाहर मूव होती है और जो दूसरी तरफ का ब्रेक पैड है, यानी एक तरफ का ब्रेक पैड तो पिस्टन से दबता है और दूसरी तरफ इसके ऊपर वो फ्री मूवमेंट करता है, जिससे कि दूसरा ब्रेक पैड भी दबता है। तो सबसे पहले मैं बताता हूँ आपको इसको कैसे निकाला जाता है और क्या किया जा सकता है इसके रिप्लेस करने के लिए। तो अभी 12 नंबर का जो वो पाना है उससे इसके 2 बोल्ट खोलने जो कि कैलिपर पिन पर लगे होते हैं, जिससे कैलिपर को निकाला जा सकता है। अभी 12 नंबर के पाने से कैलिपर को खोल के निकाला जा रहा है और इस वीडियो के साथ पूरे बने रहिए आप, क्योंकि मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि कैलिपर पिन को काम क्या होता है, एक्चुअली काम कैसे करती है। तो अभी कैलिपर को खोल लिया है। कैलिपर खोलने के बाद में कैलिपर पिन निकाल ली गई है और गाइज ये जो आप मेरे हाथ में देख रहे हैं ये है कैलिपर पिन और इसका जो ये आगे वाला हिस्सा है ये ही कैलिपर के अंदर मूव करता है, या इस तरह से कैलिपर के अंदर लगा होता है और आगे पीछे की तरफ मूव करता है जब भी पिस्टन दबता है। और इसके दूसरी साइड में बोल्ट लगाने के लिए चूड़ियाँ दी होती है, जहाँ पर कि इस बोल्ट को कसा जाता है जिससे ये कैलिपर के अंदर लगी रहे। सो गाइज कैलिपर पिन को जनरली लोग चेंज ही करना प्रेफर करते हैं, क्योंकि इतना महंगा आता भी नहीं है ये पार्ट। लेकिन मैं इस वीडियो में आपको बता रहा हूँ कि किस तरह आप अपने आप से ही ये काम कर सकते हैं, अपने घर पे ही काम कर सकते हैं। तो मैं इसको आपको आज रिपेयर करना बताने वाला हूँ। तो इसके लिए करना क्या है, आवाज़ ये किस लिए करने लग जाता है, क्योंकि जब भी इसका काम होता है पिस्टन के साथ मूव करना, पिस्टन के अंदर मूव करना, तो ये फ्रिक्शन के कारण घिस जाता है और घिसने के कारण ये हो जाता है ढीला, और ढीला होने के बाद में जब भी गाड़ी गड्ढे में गिरती है तो ये आवाज़ करने लगता है पिस्टन के साथ। तो आज इसको ही हम रिपेयर करना सीखेंगे। इसके ऊपर आप टेफ्लॉन टेप लगा सकते हैं और उसके बाद में इसके अंदर की जाएगी ग्रीसिंग आप टेफ्लॉन टेप ना लगा के भी करें तो भी कुछ दिन के लिए इसकी आवाज़ ख़त्म हो जाएगी, लेकिन ये फिर से आवाज़ करने लग जाएगा। तो हम इसमें टेफ्लॉन टेप लगाना ज़्यादा प्रेफर करेंगे, क्योंकि जितना ये घिसा है उतना टेफ्लॉन टेप से वापस कवर हो जाएगा। और इसके ऊपर हम लगा देंगे इसके ऊपर ग्रीस, क्योंकि ग्रीस से आवाज़ तो कम होगी और लुब्रिकेशन भी अच्छा हो जाएगा। तो पिस्टन की जो मूवमेंट है वो ईजी हो जाएगी, और ईजी मूवमेंट हो जाएगी तो आवाज़ के साथ साथ ब्रेकिंग भी ज़्यादा इफेक्टिव हो जाएगी। इसको अच्छे से ग्रीस कर लिया जाएगा और ग्रीस करते वक्त आप इसको ध्यान रखें कि इसमें मिट्टी ना लगे। अगर मिट्टी लगी तो फ्रिक्शन कम होने की जगह ज़्यादा हो जाएगा और ये पहले से ज़्यादा जल्दी घिसने लगेगा। और ये है इसका बूट गाइज, क्योंकि जब भी पिस्टन आगे पीछे होता है तो मिट्टी लगने के चांसेस होते हैं, तो मिट्टी ना लगे इस वजह से इसको बूट से कवर किया जाता है। और बूट की जो कॉलर है इसके ऊपर बिठाई जाती है ताकि इसके अंदर मिट्टी ना जाए। अगर इसके अंदर मिट्टी गई तो ये मिट्टी के साथ ज़्यादा फ्रिक्शन करेगा और जल्दी से घिसेगा और फिर आपकी गाड़ी में आवाज़ आना शुरू हो जाएगी। तो इसका जो फीमेल पॉइंट है वो भी आपको साफ़ करना है और कैलिपर भी साफ़ करना है। फीमेल पॉइंट यानी जहाँ पर कैलिपर मूव करेगा आगे से पीछे की तरफ। तो अभी कैलिपर के अंदर इसको पिन को लगाया जा रहा है वापस से, और जब भी टेफ्लॉन टेप लगाएंगे तो थोड़ा हार्डली अंदर जाएगा, लेकिन आप इसको घुमा कर इसके कैलिपर के अंदर लगा देंगे। उसके बाद में ये जब भी पिस्टन आप ब्रेकिंग करेंगे तो पिस्टन आगे पीछे होगा तो अपने हिसाब से ये एडजस्ट कर लेगा। और इसके ऊपर टेफ्लॉन टेप हमने लगा दिए तो ये काफ़ी टाइट हो गया और आवाज़ जो है वो नहीं करेगा। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि जो बूट है आप इसको दोनों कॉलर पे बिठाएं, क्योंकि कैलिपर के अंदर भी इसकी एक कॉलर होती है, उसको भी आपको बिठाना है, वरना उसमें से मिट्टी जाएगी और मिट्टी पूरा आपका कैलिपर है उसको ख़राब कर देगी। तो कैलिपर और कैलिपर पिन दोनों की कॉलर को आपको अच्छे से बिठाना है बूट को,
दोनों के कॉलर के ऊपर अच्छे से बिठाना है। अभी दूसरा कैलिपर मैं आपको बताता हूँ, इसको अच्छे से साफ कर लेना है, इसके बूट को भी अंदर बाहर से अच्छे से साफ कर लेना है और उसके बाद में इसके ऊपर टेफ्लॉन टेप लगा के इसके ऊपर ग्रीस लगाया जाएगा लुब्रिकेशन के लिए बूट और कैलिपर दोनों के अंदर, ताकि अच्छे से मूव कर पाए ये। तो अभी कैलिपर के ऊपर टेफ्लॉन टेप लगाई जा रही है और उसके बाद इसके ऊपर लगाया जाएगा ग्रीस लुब्रिकेशन के लिए और उसके बाद में इसका बूट लगाया जाएगा। तो अभी कैलिपर लगाया जा रहा है, देखते हैं आगे किस तरह से इसको लगाया जाएगा। तो गाइस अभी दोनों कैलिपर पिन को टेफ्लॉन टेप लगाकर अच्छे से लुब्रिकेट करके इसकी बूट को भी बिठा दिया है और इसके बाद में हम लगाएंगे अब कैलिपर। और कैलिपर कैसे लगाया जाएगा मैं आपको बता देता हूँ। अभी आप इस तरफ से देख सकते हैं कि डिस्क रोटर है, इसके दोनों तरफ पैड लगे हुए हैं। तो मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि एक तरफ से तो पिस्टन प्रेशर लगाएगा कि ये जो पैड है वो डिस्क रोटर को पकड़े, लेकिन दूसरी तरफ से कोई मैकेनिज्म नहीं है। इसके लिए कैलिपर पिन का इन्वेंशन किया गया कि जब भी कैलिपर ये पिस्टन जो है ब्रेक पैड को दबाएगा तो कैलिपर पीछे की तरफ खींचेगा और पीछे की तरफ खींचेगा तो जो दूसरा वाला हिस्सा है वो दूसरे डिस्क ब्रेक को भी डिस्क पैड को भी दबाव देगा, इससे फ्रिक्शन होगा और आपकी गाड़ी रुक जाएगी। तो एक ही पिस्टन से दोनों तरफ से प्रेशर लगे, इस वजह से कैलिपर पिन को बनाया गया है। और कैलिपर पिन इसी तरह काम करती है कि एक साथ दोनों ब्रेक पैड्स के ऊपर सेम प्रेशर लगे। तो अभी ये लगा दिए कैलिपर पिन, 12 नंबर के दोनों बोर्ड लगा दिए हैं और इनको किया जा रहा है अभी टाइट। और ये टाइट करने के बाद में ये टायर लगा दिया जाएगा। फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि दूसरी तरफ से किस तरह कैलिपर पिन को खोला जा रहा है और किस तरह इसको वापस लगाया जा रहा है। तो ये देखते हैं वीडियो के अंदर। तो गाइस कैलिपर लगाने के बाद में टायर को लगा दिया गया है और इस तरफ का कैलिपर का काम हो चुका है। अभी दूसरी तरफ का टायर खोला जा रहा है और कैलिपर खोलने के बाद उसकी पिन निकाली जाएगी और उसका ट्रीटमेंट किया जाएगा। तो अभी टायर को खोला जा रहा है, उसके बाद में उसी तरह टेफ्लॉन लगाई जाएगी। टेफ्लॉन लगाने के बाद में लुब्रिकेशन के लिए ग्रीसिंग की जाएगी। ग्रीसिंग करने के बाद बूट में भी ग्रीसिंग की जाएगी और वापस से उसको अच्छे से लगा के कस दिया जाएगा। तो देखा आपने इस वीडियो में किस तरह आप अपने जो कैलिपर का है ट्रीटमेंट कर सकते हैं।
ये था वीडियो आप सही कर सकते हैं पर लूज होने के बाद आने वाली आवाज़ इसी तरह का अमेजिंग वीडियो और वीडियो को शेयर कर सकते हैं, इन वीडियोस की नीड है। थैंक यू गाइस।